नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल रंजन एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप लोग का रियल कन्फ्यूजन चैनल पे। दोस्तों आज मेरे पास बोट कंपनी का ब्लूटूथ हेडफोन है जिसकी अनबॉक्सिंग मैं करने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूं एक छोटे से इंट्रो के बाद। इसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। अगर कोई सुझाव हो तो आप उसे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो दोस्तों ये है हमारा बोट ब्लूटूथ हेडफोन का बॉक्स। तो चलिए इस बॉक्स को मैं करता हूँ ओपन और देखता हूँ कि इस बॉक्स के अंदर से क्या क्या निकलता है। इस बॉक्स को मैंने काट दिया। सबसे पहले ये तो हम लोग को मिल जाता है परचेजिंग बिल कि कितना में ये ख़रीदा गया। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि इसकी जो मार्केट प्राइस थी उससे सस्ता में मिला है। और यहाँ पे आपको बिल देखने को मिल जाता है 1099 मीन्स 1000 आप बोल सकते हैं 100 के करीब है। और यहाँ पे ये मेरा पूरा परचेजिंग बिल का इनवॉइस। चलिए तो अब मैं बात करता हूँ इस बोट हेडफोन की। तो सबसे पहले ये आपका ब्लूटूथ बोट हेडफोन है और इसके अंदर आपको सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। मैक्सिमम म्यूजिक प्लेबैक जो है वो 8 आवर्स का है, चार्जिंग टाइम 2 आवर्स का है, स्टैंड बाई टाइम्स अप टू 100 आवर्स का है। साथ में साथ आपको देखने को मिलता है हैंड्स फ्री पिकअप या इंड रिडायल। यहाँ पे आपको देखने को दूसरा मिल रहा है कि सॉफ्ट ईयर कप्स एंड इंटेंडेड यूजेज, माइक्रोफोन विथ वॉल्यूम कंट्रोल। ठीक है, तो आपको यहाँ पे बहुत सारा देखने को मिल जाएगा। चलिए इस बॉक्स को मैं फिर अंदर देखता हूँ कि क्या क्या मिला है। बॉक्स को मैं इसके अंदर कुछ और है, यूजर मैनुअल। अब इसके अंदर कुछ नहीं है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये आपको मिल जाता है, यहाँ पे लिखा हुआ दिस प्रोडक्ट कम्स विथ बेस्ट इन इंडस्ट्री 1 ईयर मैन्युफैक्चर वारंटी, मतलब 1 साल का आपको वारंटी मिल रहा है। साथ ही ये यूज़र मैनुअल है, आपको दिख रहा है यूज़र मैनुअल। और ये आपको सबसे पहले ये आपको दिख जाता है ये सुंदर सा ब्लूटूथ हेडफोन। साथ साथ इसमें आप सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे केबल लगाने के लिए है और ये चार्जिंग के लिए, ये आई थिंक वॉल्यूम अप डाउन के लिए है ये। और ये बीच में इसे पाउच भी कर सकते हैं। तो इतना सुंदर सा हेडफोन आपको देखने को मिल जाता है सिर्फ 1100। अभी अमेज़ॉन पे ऑफर चल रहा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके परचेजिंग कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको इसके साथ 2 केबल्स मिल जाते हैं, एक ऑडियो केबल है और एक चार्जिंग केबल है। तो ये चार्जिंग केबल जो है माइक्रो USB 2 पॉइंट का केबल है, इसके साथ लेकिन चार्जर नहीं दिया है, तो आप इसे मोबाइल चार्जर के साथ चार्ज कर सकते हैं। और ये जो ऑडियो केबल है, एक ऑडियो केबल आपका ये हेडफोन में यहाँ पे लगेगा और दूसरा PC में लग सकता है या फिर मोबाइल में लग सकता है। साथ ही साथ इस हेडफोन की खासियत ये है कि इसके साथ माइक्रोफोन भी दिया हुआ है। तो चलिए मैं एक वॉइस इसमें अभी मैं डाल के देखता हूँ कि मैं इसे शूट करके देखता हूँ कि कैसा वॉइस आता है, तो आप इसकी क्वालिटी भी आप समझ सकते हैं। तो दोस्तों अभी जो आप आवाज़ सुन रहे होंगे ना, ये बोट ब्लूटूथ हेडफोन का है। मैं उसी से भी शूट कर रहा हूँ। तो आप कमेंट में बता सकते हैं कि ये वॉइस आपको कैसी लग रही है। मुझे तो बाहर का जो नॉइज़ है बिल्कुल सुनाई नहीं पड़ रहा है, क्योंकि ये काफ़ी जो आप बोल सकते हैं ना कि ईयर के साथ पैचअप किया हुआ है, मतलब एक तरीके से पकड़ा हुआ है। बाहर की मुझे कुछ भी नॉइज़ सुनाई नहीं पड़ रही है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपको ये बोट का हेडफोन कैसा लगा। तो चलिए मैं वीडियो को यहीं पे करता हूँ समाप्त। और अगर आप हमारे चैनल पर नया है तो अपने चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ ही साथ